हेलो एवरीवन। जैसा कि आप जानते हैं, आजकल सभी के मोबाइल पर सरकार द्वारा इमरजेंसी अलर्ट मैसेज भेजा जा रहा है। आपको चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, आपका मोबाइल हैक नहीं हुआ है। मुझे भी यह मैसेज आया था, मैं भी यही सोच रही थी कि कहीं मेरा मोबाइल तो हैक नहीं हो गया, बट ऐसा कुछ नहीं है। यह सरकार द्वारा एक्सपेरिमेंट किया जा रहा है, जिससे कि सरकार पूरे इंडिया में एक साथ कोई भी अलर्ट मैसेज लोगों तक पहुंचा सके। मुझे भी आज ये मैसेज सुबह से 4-5 बार आ चुका है, तो घबराने की बात नहीं है। थैंक यू।